तो हाँ जी, अपन निकल चुके हैं सेकंड लोकेशन पर शूट करने के लिए। सो फ्रेंड्स, अपन को लगभग लोकेशन पर पहुंचने पे लगेंगे 50 मिनट एंड अपन मिलते हैं लोकेशन पर। सो फ्रेंड्स, अपन लोग रुके हुए थे रास्ते में। फ्रेंड्स, हम लोग ये लोकेशन पे आए हुए हैं ना, यहाँ पे पेड़ लगे हुए हैं गाइस। ये पता नहीं किस चीज के पेड़ है, पर बहुत ही ज्यादा महंगे बेचते हैं। कहते हैं गाइस 1-1.5 लाख का ये पेड़ बेचता है। एंड गाइस सबसे ज्यादा खतरनाक बात, हम गाइस बाहर गए थे ना, तो गाइस हमको एक वार्निंग मिल चुकी थी। उसके अंदर 2 बकरी वगैरह शेर ने खा ली हैं, इसलिए हम वहां से शूट पैक कर आ चुके थे।